आजकल सर्दियां शुरू हो गई हैं और खांसी के मरीज़ बढ़ते जा रहे हैं। इतनी खांसी होती है, सूखी खांसी, कि वो रुकती नहीं है और गले को चोक कर देती है, यानी फिर उसमें से आवाज़ भी नहीं निकलती। जैसे फट आवाज़ होता है, उसमें उस तरीके से लगती है, चुभन फांस जैसी गले में। होम्योपैथी में इसका बेहतर इलाज है। गला शुष्क नहीं होने देती होम्योपैथी। जब शुष्क हो जाता है, बिल्कुल गला सूख जाता है, इस तरह की खांसी होती है, उसमें हम बेलाडोना प्रेफर करते हैं। बेलाडोना देते हैं रोगी का कॉन्स्टिट्यूशन देखकर। एंटिम टार्ट भी दी जाती है। रैटलिंग साउंड हो जब खांसी की, तो एंटिम टार्ट भी दी जाती है। ऐसी काफ़ी सारी दवाइयाँ हैं जो रोगी की प्रकृति के अनुसार दी जाती हैं। बलगम वाली खांसी, जिसमें बलगम निकल रहा है, हरा, कभी कभी हरे रंग का बलगम निकलता है, इस तरह की खांसी हो जाती है। घरेलू उपचारों में आप अदरक को घिसकर उसमें शहद मिलाकर, काली मिर्च मिलाकर ले सकते हैं कुछ समय तक, लेकिन परमानेंट इलाज के लिए आपको दवा लेनी पड़ेगी। थैंक यू। डॉक्टर अंजना गुप्ता, आस्था हेल्थ केयर सेंटर, इंदिरापुरम, आगरा। स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें और अपना अच्छा दिन व्यतीत करें। इसी के साथ आस्था हेल्थ केयर सेंटर, इंदिरापुरम, आगरा, होम्यो हीलिंग निमिषा गुप्ता 7205 यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू।